क्या आपने कभी सोचा है कि बर्फ से ऐसी कर्कश ध्वनि क्यों निकलती है? खैर, जब बर्फ पर पानी डाला जाता है तो बाहरी परत तेजी से गर्म हो जाती है, लेकिन चूंकि अंदर ठंडा रहता है, इससे ऊर्जा में अचानक बेमेल आ जाता है। गर्म बाहरी परत फैलना चाहती है, जबकि अंदर की ठंडी परत वैसी ही रहना चाहती है। ये तनाव बर्फ के टूटने का कारण बनता है, और जब एक साथ कई बर्फ के टुकड़ों के साथ ऐसा होता है तो यह सिग्नेचर क्रैकिंग ध्वनि का कारण बनता है।